तो गाइस साउंड क्वालिटी स्टीरियो एम्पलीफायर की बहुत ही ज़बरदस्त है जी। और हेलो गाइस, आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्पीकर बाबा में। तो आज हम आपके लिए लेके आए जी यामा का नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर मॉडल नंबर AX592 ऑल ट्रांजिस्टर वाला एम्पलीफायर 100+100 वाट 8 ओम के साथ, और बहुत ही पावरफुल एम्पलीफायर है जी। बहुत ज़बरदस्त है और फुली ओरिजिनल कंडीशन में ये मॉडल आया है। देख सकते हैं कंडीशन बिल्कुल ही टनाटन ज़बरदस्त है ये, ठीक है, बिल्कुल बढ़िया कंडीशन। और यहाँ से आपको दिखाना शुरू करते हैं, ठीक है। तो पहले ये देख लीजिए, नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर है। जो इसकी साउंड होती है वो बहुत ज़बरदस्त होती है। जब आप इसे रियल में सुनोगे, जब आपको पता लगेगा एक यामा के नेचुरल साउंड स्टीरियो एम्पलीफायर की क्या आवाज़ है, ठीक है। बाकी अभी हम आपको वीडियो में चला के दिखाएंगे। आप हेडफोन वगैरह का इस्तेमाल करोगे तो आपको पता लगेगा इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, ठीक है। और काफ़ी बड़े बड़े स्पीकर भी चला लेता है, 12 इंची के भी मस्त तरीके से चला लेता है, 12-15 इंची भी, क्योंकि आउटपुट काफ़ी ज़बरदस्त रहती है यामा की। 100+100 है, बट देख लीजिए पावरफुल बहुत है। यहाँ देख लीजिए ये पावर का बटन है, और ये ए भी आपको यहाँ मिलेगा, ठीक है। आप दो भी चला सकते हैं, मतलब 4 स्पीकर भी ए भी करके। बाकी अगर बड़े स्पीकर लगाए तो आप एक चैनल में 2 स्पीकर चलाए, क्योंकि ये है स्टीरियो एम्पलीफायर। ये जी बेस, ट्रेबल, और ये आपको सब सोनिक फ़िल्टर मिलता है इस पर। इसे ऑन ऑफ आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, जैसे आपको साउंड बढ़िया लगती है। एक मिनट फोकस, हाँ ये है बैलेंस, और ये है लाउडनेस, और ये है जी रिकॉर्डिंग आउट के लिए। और ये आपको मिलते हैं सभी सेलेक्टर्स। आपने सीडी चलानी है, ट्यूनर, फोनो, टेप 1, टेप 2 और ऑक्स, तो देख लीजिए ये सब सेलेक्टर आपको इसमें मिलते हैं। और ये है वॉल्यूम, और यहाँ आपको मिलता है प्योर डायरेक्ट, और ये है सीडी डायरेक्ट, ठीक है। ये आपने ऐसे चलाना हो ऐसे चला सकते हैं, बाकी नॉर्मल अपना एम्पलीफायर से ऐसे भी चला सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ मेरे को इस एम्पलीफायर पे बहुत बढ़िया लगी। ये चीज़ से ऐसे ये पूरा ढक जाएगा तो अंदर डस्ट वगैरह जाती ही नहीं है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ और काफ़ी अच्छा दिमाग लगाया है यामा वालों ने। और देख लीजिए कंडीशन बिल्कुल टनाटन है, फुली ओरिजिनल कंडीशन है, बहुत बढ़िया कंडीशन है। एक बार आपको ये बैक साइड से दिखाते हैं। तो गाइस ये देख लीजिए बैक साइड से ये एम्पलीफायर, और देख लीजिए ये वाले स्पीकर कितने बड़े बड़े इन्होंने ये दे रखे हैं। तो इसी से आपको पता लग जाएगा कितना पावरफुल एम्पलीफायर है। बाकी आपको चला के दिखाएंगे, आपको पता लग जाएगा, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ये सीडी के लिए दे रखा है जी, ये फ़ोनों के लिए दे रखा है, और ये आपका टेप वगैरह सभी फंक्शन आप जैसे भी चलाने हो चला सकते हैं। ये ऑक्स के लिए, ये आपने स्पीकर लगाने हैं ए के, और बी के लिए ये दे रखे हैं, ठीक है। जैसे बी में आप छोटे स्पीकर लगा सकते हो, अगर आपने बड़े स्पीकर लगा रखे हैं तो आप ए में लगा सकते हैं लेफ़्ट राइट करके। यहाँ पे यामा लिखा पड़ा है, ठीक है। और 110 से ये देख लीजिए कितनी वोल्टेज है इसमें, तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी ये 220 पे सिलेक्ट है, तो इससे अगर आप इंडिया भी यूज़ कर रहे हो तो आपने इसे छेड़ना नहीं है। तो ये देख लीजिए काफ़ी कुछ है इसमें, एक्स्ट्रा स्विचेस भी मिलते हैं आपको। तो देखिए है जी ओवरऑल लुक कैसा लगा ये जरूर कमेंट करके बताना। और काफ़ी बढ़िया सामान लगा के यामा वाले बनाते हैं। तो 10.10 किलो के अराउंड इसका वेट है, तो काफ़ी हैवी आइटम है, मज़ेदार है। तो अभी इसके साथ 2 स्पीकर लगाते हैं, इसका कनेक्शन वगैरह करते हैं, फिर आपको ये चला के सुनाते हैं। तो गाइस ये देख लीजिए इस एम्पलीफायर का हमने सेटअप कर लिया जी, इसके साथ 2 स्पीकर लगा दिए जी, और हमने सेटअप कर लिया जी पुराने गानों का, ठीक है। तो थोड़े ओल्ड गाने सुनाएंगे पहले, फिर आपको थोड़े नए गाने भी सुना देंगे, जिससे आपको बेस वगैरह का भी पूरा अंदाज़ा लग जाए। तो थोड़ा थोड़ा प्ले करेंगे ताकि यूट्यूब वीडियो पे कॉपीराइट भी ना आए, और आपको साउंड क्वालिटी का एक पूरा अंदाज़ा भी लग जाए। तो अभी प्ले करते हैं जी। मेरे संग संग आया तेरी यादों का मेला। संग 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 आया तेरी यादों का मेला। यादों के इस मेले में
कैसे रहूं अकेला। पतझड़ है कुछ है ना दो मेरा वो समा लौटा दो। ला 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 ला। जिस रोज से देखा है उसको हम शमा जलाना भूल गए। सामने वाली खिड़की में एक चांद का टुकड़ा रहता है। गाइस आपको मैंने ओल्ड गानों में इसकी साउंड क्वालिटी सुना दी, जिससे आपको एक अंदाज़ा लग गया होगा क्या ज़बरदस्त इसकी साउंड क्वालिटी है। और अब मैं थोड़े आपको नए गाने सुना रहा हूँ जिस पे थोड़ा बेस वगैरह रहता है, ठीक है। तो लगाते हैं, क्वालिटी सुनना। तो गाइस हमने आपको इस पर अलग अलग सॉन्ग सुनाए, जिससे अब आपको इसकी साउंड क्वालिटी का एक अंदाज़ा लग गया होगा कि इसकी ज़बरदस्त साउंड क्वालिटी है, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर साउंड क्वालिटी है, बहुत ही ज़बरदस्त साउंड क्वालिटी है। और अब गाइस आपको इसके सभी कंट्रोल चेक करा देते हैं, ठीक है। तो वॉल्यूम बढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये हिंदी सॉन्ग प्ले कर रहे हैं तो हमें थोड़ा थोड़ा प्ले करना पड़ेगा। अभी हमने इसे माइनस पे मतलब बिल्कुल नीचे कर दिया है बेस को। ठीक है। और एंड बेस तो बहुत ही ज़बरदस्त रहता है, बहुत पावरफुल बेस है गैस। तो थोड़ा सा ही वॉल्यूम खोलूँगा मैं, ठीक है। तो बहुत ही पावरफुल है। और अब गैस आपको ट्रेवल चेक करा देते हैं। हमको प्यार हुआ, पूरी हुई दुआ, हमको प्यार हुआ। और अब नेक्स्ट आपको ये फिल्टर है, ठीक है। और ये बैलेंस का चेक कराना है। और अब ये नेक्स्ट आपको लाउडनेस का चेक करा देते हैं। ठीक है। तो दिखाया जी, बहुत ही बढ़िया एम्पलीफायर है। कैसा लगा ये जरूर कमेंट करके बताना। और सबसे बढ़िया चीज़ है ये ऐसे ढक जाता है, तो दिखाया जी। और यहाँ पे ये ऐसे हटा सकते हैं। तो कैसा लगा गाइस आपको ये एम्पलीफायर, ये जरूर कमेंट करके बताना। और मैंने आपको इस पर अलग अलग सॉन्ग सुनाए, जिससे अब आपको इसकी साउंड क्वालिटी का पूरा अंदाज़ा लग गया होगा कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो दिखाया जाए आपको यामा कंपनी का नेचुरल स्टीरियो एम्पलीफायर। और इसकी सच्ची में गाइस आवाज़ बहुत ही नेचुरल साउंड है, बहुत ही बढ़िया साउंड क्वालिटी है। और मॉडल नंबर देख लीजिए AX592 100+ 100 वाट पर चैनल 8 ओम के साथ। तो आप इसके साथ बड़े स्पीकर भी चला सकते हैं, आराम मस्त चलाएगा। और देख लीजिए, मैंने वैसे दूसरे एम्पलीफायर के हिसाब से देखा जाए तो 2-3 के 2-2.5 का वॉल्यूम होगा ये जो देख लीजिए। इसने इसी में पूरा हिला के रख दिया पूरा रूम। तो है फिर ये ख़तरनाक चीज़। तो कैसा लगा ये जो कमेंट करके बताना। और ये गैस किसी ने भी ये एम्पलीफायर परचेज़ करना हो तो परचेज़ कर सकते हैं। प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। ये गैस किसी ने परचेज़ करना हो तो ये आपको मिलेगा जी 28,000 रुपये का, 28,000 रुपीज़ इसका प्राइस है। तो जो भी इसे परचेज़ करने में इंटरेस्टेड हो वो हमसे संपर्क कर सकते हैं। और अगर आप आसपास रहते हो तो आप यहाँ विज़िट करके परचेज़ करके लेके जा सकते हैं। और अगर आप कहीं दूर रहते हैं, अदर स्टेट में रहते हैं, दिल्ली से बाहर रहते हैं, तो आप इसे बाय कुरियर इसे मंगवा सकते हैं। जो कुरियर चार्जेस रहता है वो सब एक्स्ट्रा देना पड़ता है, ठीक है, जैसे आप अदर स्टेट में हो तो। और अगर आसपास रहते हो तो आप यहाँ से विज़िट करके इसे लेके जा सकते हैं।
तो देखा है जी यामा का ये एम्पलीफायर कैसा लगा ये जरूर कमेंट करके बताना। और गाइस ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस हम अपने यूट्यूब चैनल स्पीकर बाबा में आपके लिए लाते ही रहते हैं। तो ऐसी सब वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल स्पीकर बाबा को सब्सक्राइब करें, अपने यार दोस्तों में हमारे वीडियोज़ को शेयर करते रह करें और ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखें। और अब गाइस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग।